हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है डेल का एकदम सुंदर सा लैपटॉप जिसका अंदर कस्टमर को 4 GB रैम अपग्रेड करानी थी। तो इसमें ऑलरेडी 4 GB रैम इंस्टॉल थी, तो हम इसको चेक करते हैं। तो फटाफट से देखा तो 4 GB की रैम और DDR4 वाली रैम थी इसके अंदर, और इसके अंदर 128 GB की SSD भी लगी हुई थी। और इसमें हम करते हैं 4 GB रैम और इंस्टॉल, और 4 GB रैम हम फटाफट से इसमें इंस्टॉल कर देते हैं। फिर भाई साहब इसकी जो स्पीड है वो और फास्ट हो जाएगी। ये फाइनली हमने रैम लगा दी है। अब पीछे इसका कवर भी फिट कर देते हैं। कवर भी हमने फाइनली लगा दिया, अपना लैपटॉप हो गया रेडी। अब इसको ऑन करके चेक करते हैं, और फाइनली ऑन भी हो चुका है, डिस्प्ले भी आ चुका है, और इसमें जो देख सकते हो डिस्प्ले भी आ गया है। और इसका कंपैरिजन देखते हैं। i3 10 जनरेशन 8 GB रैम और विंडोज 10। वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसी मजेदार वीडियो के साथ।